اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل عليه وسلم وأزد رزق قلبي في الدنيا والآخرة. ایک مرتبہ محبت و عقیدت کے ساتھ بابا سے بلند جس کو جو بھی ہم نے یاد کیا تھے پڑھ لیں. واہ کیا جود و کرم اے شہِ بدخاطراں، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، میں تو مالک ہی کہوں گا، میں تو مالک ہی کہوں گا کہ وہ مالک کے حبیب یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا. اللہ تبارک و تعالی کا بے پناہ فضل و کرم، الحمدللہ ہم سب جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم جشن دستار بندی میں حاضر آئے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا آنا، اس منبر نور سے جو کچھ بیان بادشاہ سے لے کر کے اب تک ہوا اس کا سننا اپنی بارگاہ مقدس میں قبول فرمانا، آمین. الحمدللہ ثم الحمدللہ، آج یہ مقدس منبر نور بقعِ نور بنا ہوا ہے. مناظر ایسے بہت کم دیکھنے کو ملتے ہیں، ملتے ہیں نا، بار بار ایسے دکھتے ہیں مناظر، ایسا ویو جو ہے، ایسا منظر دکھتا ہے، کم جگہوں پر دکھتا ہے جو آج ماشاءاللہ دکھ رہا ہے. الحمدللہ، خدا کرے ہمیشہ یوں منبر نور بقعِ نور دکھتا رہے انشاءاللہ. کچھ معروضات ریکویسٹ، علی صاحب الحمدللہ لے کر کے حاضر آیا ہوں اپنے گھر والوں کی خدمت میں. مجھے بڑی مسرت ہوئی الحمدللہ کہ اس چھوٹے سے شہر و محبت و عقیدت میں بڑی کثرت سے سادات اکرام تشریف رکھتے ہیں. سیدوں کے بڑے مکانات ہیں الحمدللہ، سیدوں کے بہت کثرت سے گھر ہیں الحمدللہ، لیکن کچھ وقت آپ لوگوں کے درمیان جو میرا گزرا، یہ ریکویسٹ ہے دس دستاویزاں آپ سب کی خدمت میں. جو وقت میرا گزرا اس سے مجھے اندازہ صرف یہ ہوا کہ کہیں نہ کہیں تھوڑی سی کمی ہے، جس کمی کی بنیاد پر آج صرف اور صرف آپ سب حضرات اپنے گھر کی چہار دیواری کے اندر محفوظ ہیں. تو الحمدللہ آپ سب کے سب اپنی گھروں کی چہار دیواروں سے باہر آئیں، اپنی اولادوں کو پڑھائیں گے انشاءاللہ، اولادوں کو پڑھائیں گے، قرآن عظیم کی تعلیم ضرور دیں گے انشاءاللہ. کیونکہ مجھے جو اندازہ ہوا ہے وہ دونوں اعتبار سے، نہ دینی تعلیم ہے یا عصری تعلیم ہے، نہ اسکول سے کوئی وابستگی ہے نہ مدارس اسلامیہ سے کوئی وابستگی. تو اگر تم کامیاب بننا چاہتے ہو،
مشہور زمانہ ہونا چاہتے ہو، لوگوں کی نگاہوں میں جچنا چاہتے ہو، تو دارالعلوم میں ایڈمیشن لازم ہے. پڑھیں گے انشاءاللہ، پڑھائیں گے انشاءاللہ. بڑا اچھا لگا کہ آپ نے اپنے اسم گرامی کے آگے سنگیت بتایا. آئینوں کی آپ ماشاءاللہ ہے نا، لیکن افسوس اس بات کا ہو رہا ہے کہ دوران سفر اگر کوئی بھی فرد یوں ہی دیکھ لے تو ایسا بالکل فیل نہیں ہوگا اس کو کہ یہ سنگت زیادہ ہے. میں چاہتا ہوں، میرا حق ہے، میں نے پہلے ہی عرض کر دیا میں گھر والا ہوں، اپنے گھر والوں سے بات کرنے آیا ہوں. میرا حق ہے کہ میں اپنے گھر والوں سے اپنے گھر والوں کی بات کروں. سمجھ رہے ہیں؟ کیونکہ ہم آج دارالعلوم قادریہ رضویہ کا جو فیضان جمع جم برس رہا ہے، اس کا مقصد ہے، اور مقصد وہ یہ ہے کہ گھر گھر میں تعلیم عام ہو جائے. اس کا مقصد ہے نا. یہ بڑی بات نہیں ہے کہ میں دارالعلوم قادریہ رضویہ میں نہیں بھیجتا، بڑی بات یہ ہے کہ اپنی اولاد کو دارالعلوم قادریہ رضویہ میں بھیجتا ہوں. بڑی بات یہ نہیں ہے کہ میں ان سے مخاطب نہیں ہوتا، بڑی بات یہ ہے کہ میں ان سے مخاطب ہوتا ہوں. بڑی بات یہ نہیں ہے کہ اس احاد نور میں جو اکٹھا ہے ہم یہاں بیٹھنا نہیں چاہتے. بڑی بات یہ ہے مقدر کے سکندر وہ ہے جو اس احاد نور میں اس وقت بیٹھے ہیں. سمجھ؟ تو الحمدللہ اپنے آپ میں چینجز لائیں، تبدیلی کی ضرورت ہے. خاندانی ہے، سب کچھ ہے. ارے جب دادا فرما دے، جب نانا فرما دے کہ معاویہ میرا ہے، کیا فرما دے حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ میرا ہے، تو ہم نے مان لیا کہ ہمارا سب کا امیر معاویہ ہے. انکار ہے کسی کو؟ انکار ہے؟ اب جب ایک گھر والا مخاطب ہو رہا ہے اپنے گھر والوں سے، تو اپنے گھر والوں کی ہی تو باتیں سنائے گا. وہ دانا مولا علی ہے، وہ نانا فطرت کے مالک مختار. جب فرما دیں کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ بارتر نام میرے ہیں، تو جو جاگیر دادا کی ہوتی ہے، نانا کی ہوتی ہے، تو پوتے اور نواسی کی تو ہوتی ہی. کبھی بے ادبی مت کرنا، سمجھ رہے ہیں؟ اور یہ تو دور ہے، ہر فرد چاہتے ہیں کہ ہم ایسے گھر میں ایسے لوگوں کے درمیان حاضر آئے، ایسے لوگوں کے درمیان جو بالکل بھولے بھالے ہوں، اپنی اعتبار سے ان کو شیپ دے کر کے گزر جائیں. لیکن الحمدللہ وہ گھر والے جانتے ہیں کہ میرے گھر والوں نے بہت پہلے فرما دیا ہے کہ ایسے لوگوں کی زبانی نہ سننا ہے، نہ بیٹھنا ہے، نہ ان کے درمیان اٹھنا ہے. اپنے سے ہمیشہ دور رہنا ہے اور ان لوگوں کو قریب نہیں آنے دینا ہے. اللہ کا فضل. آج الحمدللہ رب العالمین ہم اپنے گھر والوں کی باتیں اگر صرف سن کر کے نہیں، ان علماء ذہین احترام کی جو زبانی سنا ہے، انہوں نے اچھا ہی مجھے یہ بتائیں کہ اب تک کی بادشاہ سے لے کر کے اس وقت تک، آئی تھنک میری گھڑی میں 2:25 ہو رہا ہے، 2:30 بجنے کے قریب، 1:20 سوری ہے نا. تو الحمدللہ بادشاہ سے لے کر کے اب تک ان حضرات نے اپنے گھروں کی بات کی، اپنے گھر والوں کی بات کی، اپنے گھر کے بزرگوں نے بات کی. اگر بات بادشاہ سے لے کر کے اب تک کی ہے، تو ہمارے اور آپ سب کے گھروں کی بات کی ہے نا، کی ہے کہ نہیں کی ہے؟ کی ہے نا. الحمدللہ. بس ہم یہ چاہتے ہیں، یہ علماء سبیل احترام کا نورانی قافلہ یہی چاہتا ہے کہ آج الحمدللہ احاد نور دارالعلوم قادریہ رضویہ میں جو محفل نور سجی ہوئی ہے، یہاں آنے والے سب کے سب نمازی بن کر کے جائیں،
नमाज पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अरे नमाज अल्हम्दुलिल्लाह हम सबके नाना जान की आंखों की ठंडक है। नमाज ना पढ़ेंगे तो कौन पढ़ेगा? जिनकी औलादे आप सब हैं अल्हम्दुलिल्लाह, नमाज उस वक्त अदा की, उस वक्त अदा फरमाई जब सवाना उन पर जुल्म सितम का जाहिर कर रहा था, तब भी नमाज तक न होने दी तो नमाजी बन करके रहेंगे इंशाअल्लाह। अब जाहिर सी बात है नमाज का फरेब लेकर के जो पास आते हैं, नमाज की दावत जो पेश करते हैं, जिनके लिए नमाज बनी थी नहीं, नमाज उनके ऊपर फर्ज ही नहीं है, नमाज तो हम सबके लिए नसीब तोहफा लेकर के रसूल पूछा मान को कोनो मकाम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व बारिक वसल्लम तोहफा नसीब लेकर के हम सबके लिए आए। और हम सब हैं कौन? अल्लाह का फजल है जब सुन्नी कहते हैं तो न मसौलवी रहता है, न महबूबी रहता है, न कल्पवी रहता है, न कठोचवी रहता है, न बिलगिरामी रहता है। अगर एक जानिब शहर मोहब्बत और हकीकत की जानिब फिक्र जाती है तो खालिस मुतमईनी रहता कहीं भी जाए, लेकिन बरेली शरीफ से इंसान अपने आप को दूर रख ही नहीं सकता। अगर बुजुर्गों की खिदमत में हाजिर हो, हाथ उठाएगा तो देखने वाला वो यही कहेगा कि वो देखो बरेली आ गया। अब उसको पता ही नहीं है कि बाप इतनी मोहब्बत फरमाए, औलाद अपने आप को इतना दूर करके रखे। जब ही दो बबांगे भर पूरी दुनिया में अर्ज करता है फकीर खातून की डालती कल्ब में अज़मते मुस्तफा सैयदी आला हजरत पे, सैयदी आला हजरत पे लाखों सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सुम अल्हम्दुलिल्लाह किसी के कह देने पर ये इश्क मोहब्बत किसी के कह देने से अल्हम्दुलिल्लाह ये इश्क मोहब्बत आला हजरत का नारा थमने वाला नहीं है। जब उनके घर वालों ने लगा करके ये इश्क मोहब्बत आला हजरत का टंका बजाया तो आज अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पूरी दुनिया में जहां जहां सुन्नी पाए जाते हैं 24 घंटे में कोई ऐसा घंटा, एक घंटे में 60 मिनट ऐसा कोई मिनट नहीं है जब अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम व जल्ला शानहू के पास जिक्र रज़ा ना होता हो। 24/7 जिक्र आला हजरत हो रहा है, होता रहेगा, अल्लाह का फजल है। ये जो महफिलें हैं ना, ये आला हजरत अज़ीमुल बरकत की मुकद्दस देन है। आला हजरत अज़ीमुल बरकत के सदक़े में ये महफिलें नूर मिल गई, अल्लाह का फजल है अल्हम्दुलिल्लाह। अब जाहिर सी बात है आला हजरत अज़ीमुल बरकत के मुकद्दस मुकर्रम मुअज़्ज़म शहज़ादे मुनव्वर सरकार मुफ्ती आज़म आलम इस्लाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मर्तबा बड़े खूबसूरत अंदाज में जब लब से बूढ़ा आया तो मैंने कहा बूढ़ा कौन होता है, क्या ऐसा होता है जो कल भी शेर था आज भी शेर है, कल भी नाम से यूं ही होते थे आज भी नाम से यूं ही होते हैं, क्योंकि वक्त जैसे जैसे गुजरता रहता है बुखार वैसा ही होता जाता है। तो वहां भी आकर के दिखाए, देवबंदी आकर के दिखाए, खुले कुश्ती आकर के दिखाए, क्योंकि गुलाम में जो रजा होता है अल्हम्दुलिल्लाह वो किसी को खातिर में नहीं लाता है। अब बरेली मैं हमेशा अर्ज करता हूं, बरेली भी तनहा होता है, लाखों पर हमेशा गालिब रहता है। बरेली बंद करके रहोगे तो इज्जतें तुम्हारे कदमों में, बरेली बंद करके रहोगे तो शोहरतें तुम्हारी इज्जत कदमों में, बरेली बंद करके रहोगे तो ऊंच तरक्की कामयाबी कामरान तुम्हारे कदमों में, वरना न जाने कितने कितने कदम लोग आज जमीन की बस्ती में चले गए, लोग पहनने वाले ढूंढ रहे हैं, अरे गया तो गया कहां, उनकी कुलाय और दस्तार जमीन पर रखी हुई है, वजूद खत्म हो गए, बहुने हो गए, बहुने
छोटे छोटे भीड़ में पता नहीं चलते हैं कि कहां गए। अल्हम्दुलिल्लाह बरेली शरीफ का दर पाक ऐसा आशिक रसूल का दर है कि जो उस दर से लगता है तो जर्रे को आफ्ताब रब कदीर बना देता है। जब उस दर से कोई जुड़ता है तो कदरे को दरिया बना दिया करता है, और जब उस दर पाक से जब कोई जुदा अपने आप को करता है तो ऐसा ही होता है जैसे रेगिस्तान की रेत खुश देखा है, दूर दूर तक सन्नाटा रहता है, नमी कहीं नजर नहीं आती, हवा चलती है तो शेर देता हुआ चला जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह बरेलवी बन करके जियो, बरेलवी बन करके मर। कल भी मेरा मरकज बरेली शरीफ था, आज भी मेरा मरकज बरेली शरीफ है। अल्लाह का फज़ल है, एहसान है, नसीब है। फकीर पादरी अपने दिल की अथाह गहराइयों से अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह तालूम कादरिया रिज़विया के चौदह राकीन को मुबारकबाद पेश करते हैं। बालगीन की मुकर्रम मुअज़्ज़म जमात जो हाफिज़ कुरान हुए अल्हम्दुलिल्लाह, ये अज़ीम तोहफ़ा आप सबकी खिदमत में तालूम कादरिया रिज़विया ने पेश किया है। अल्लाह का फजल है, अल्लाह तबारक व तआला इस तालूम कादरिया रिज़विया के चंद कोई आबाद शाद फरमाए, हासिदीन के हसद शयातीन के शर दुश्मनों की दुश्मनी से हमेशा हमेशा महफूज रखे इंशाअल्लाह। तो आप सब के सब इंशाअल्लाह नमाज पढ़ेंगे, वहाबी देवबंदी से किसी भी तरह का कोई मेल जोल नहीं रखेंगे, ना बेटियों को देंगे ना बेटियों को लाएंगे, दावत में ना जाएंगे ना दावत में बुलाएंगे इंशाअल्लाह, अपने अपने महलात की मसाजिद को आबाद करेंगे इंशाअल्लाह, है ना, आबाद करेंगे ना। अब मेरे घर वाले कितने हैं उनको आज सहमत देना चाहता हूं, चूंकि घरों की फेरिस जो थी वो इतनी तबील थी, मैं सुनकर के बिल्कुल बाग-बाग हो गया, यू कांट बिलीव कि अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल माशाल्लाह कमोबेश 650-700 मकानात इस बस्ती में सादात के नाम पे जी, मैं उन्हीं का तस्करा करवाऊं, एक्चुअली मेरा हक है, मैं चाहता हूं दोनों अंदाज होते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह से मत करें करके ये इतनी तरबियत तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल और सुकून के सत्ते में अता ही हुई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज जरूर मैं उन सब अपने घर वालों की जियारत करना चाहता हूँ जितने इस मुकद्दस महफिल नूर में तशरीफ फरमा है, तो मैं एक जहमत दू कबूल फरमाएंगे, करेंगे कबूल, मैं चाहता हूँ बिल्कुल खड़े हो जाएं, जितने भी सैयद जादे हैं वो सब के सब खड़े हो जाएं। एक बस्ती से अगर एक सैयद ज्यादा गुजर जाए तो उस सैयद ज्यादे के पद्मे नाज की बरकतों से उस बस्ती के सूखे दरख्त को अल्लाह तबारक व तआला सबको शादाब फरमा दिया करता है। एक सैयद ज्यादा कब्रिस्तान की जानिब से अगर गुजरे तो जिन कब्रों के ऊपर असाब नाजिल हो रहा है तो सैयद ज्यादे के पद्मे नाज बरकतों के सदके तफैल रब हबीब उन कब्रों के अजाबात को उठा दिया करता है। पता है आप सबको अपनी अपनी फजीलत है, पता है ना, नहीं पता है तो घर वाला एक भाई बता रहे हैं, और हम अल्हम्दुलिल्लाह भाई आप लोग के लिए हैं, गुलाम सरकार आला हजरत हैं। अब जाहिर सी बात है कि एक जब भाई आपका है और गुलाम सैयदना सरकार आला हजरत अजीमुल बरकत है तो आप सबको भी लिखने में कोई दिक्कत है, है? बोले है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। तो बरेली शरीफ से जुड़ करके हमेशा रहेंगे, बहुत अच्छी उम्र पाक हो गई आपकी मेरे बड़े भाई, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आऊंगा तो प्रॉमिस आ जाए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हस्बंदे अहले बैत का तहां, नेक्स्ट टाइम आऊंगा मैं निकाल के पी करूंगा आपकी, हां माशाल्लाह ये खूबसूरत चेहरे पर खूबसूरत खत जस्ट लाइक किया, सुभान अल्लाह, कोई हो।
आज इतना प्राउड फील हो रहा है मुझे, अल्हम्दुलिल्लाह मैं सच अर्ज कर रहा हूँ। आज वाकईतन मैं हमेशा अर्ज करता हूँ, चूंकि बरेलवी एक हो या एक लाख हो, एक लाख हो या दस लाख हो, अल्हम्दुलिल्लाह मैं हमेशा एक ही जुमला अदा करता हूँ कि मैं अपने घर वालों के दरमियान, मैं अपने घर वाले यानी आला हजरत अज़ीमुल बरकत का जिक्र खैर करने जा रहा हूँ। और आज सच में अल्हम्दुलिल्लाह वैसे ही फील हो रहा है, पूरा कुंबा दाहिने से बाएं जानिब तक मेरे ऊपर कसरत से मेरे घर वाले मौजूद हैं। मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह तबारक व तआला ऐसी महफिलें आप जो खालिस बरेलवी बनकर के इंशाअल्लाह तबारक व तआला पूरी दुनिया में पैगाम आम करें, तो इंशाअल्लाह तालीम के सिलसिले में अपने घर में आप कदम उठाएंगे, अपनी औलादों को पढ़ाएंगे, जरूर पढ़ाएंगे इंशाअल्लाह, खुद भी नमाज की पाबंदी रखेंगे ताकि ये लगे ना कि हम सैयद हैं। हमारा हमारा ये लाइफ स्टाइल ऐसा होना चाहिए कि फील हो ना पड़ोसी को सैयद साहब, सुभान अल्लाह फीलिंग तो लाजम है, जब तक एहसास नहीं होगा तो इंशाअल्लाह तबारक वताला। मैं चाहता हूँ मेरे घर वाले जितने मेरे यहाँ हैं उतने ही हमेशा यहाँ घर बना करके इंशाअल्लाह मैं आइंदा आऊंगा सबसे मुलाकात करूंगा इंशाअल्लाह, और एक मिशन लेकर के आऊंगा थोड़ा सा वक्त, ये सब तो उम्र भर चलता ही रहेगा और मशाइख इज़्ज़ाम की सूरतों की मुबीन प्यारी मतली माशाल्लाह सूरतों की ज्यारत तो हमेशा होती ही रहेगी, लेकिन घर वालों के लिए भी थोड़ा सा वक्त निकालना जरूरी होता है। जलसे के अलावा सिर्फ अपने घर वालों के लिए, अपने घर वालों के लिए सिर्फ आऊंगा, सबके घर चलूंगा मतलब एक तरफ से सबके घर चलूंगा इंशाल्लाह, दो दिन तीन दिन चार दिन जो भी लगेंगे उस बीच में कोई भी जलसा नहीं है, सिर्फ आप सबकी खिदमत के लिए घर वालों से मिलने के लिए आऊंगा। अल्लाह तबारक व तआला आपके फजल व करम के सदके तुफैल आप सबको नजर बस से महफूज रखे, और जिस तरह से अपने खानदान के फैजान व करम की भीख अपने खाली खाली दामनों में इकट्ठा किए हुए हाजिर है, अल्लाह तबारक व तआला उसके असनाद और फैजान से आप सबको शर्फियाब फरमा दे इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मुख्तसर से अभी दौरान सफर मैंने अर्ज किया था कि अल्हम्दुलिल्लाह बड़े मुख्तसर से दूसरे जमात पिछले तीन मसौले शरीफ मसरूफ था, गए पहला मुलाकात हुई मिजाज कुर्सी और तशरीफ ले गए थे क़याम खान पे, और फारिग होने के बाद में फिर तशरीफ लाए आसानी फलक पर हाजिर थे और या मस्जिद में तशरीफ फरमा थी मुलाकात हुई, अल्हम्दुलिल्लाह बड़े नफीस इंसान लगे मुझे और बहुत ही सुखी मिजाज लगे अल्हम्दुलिल्लाह, और बहुत ही खूबसूरत अंदाज में बड़ी खूबसूरत अंदाज में माशाल्लाह जो है वदारुल क़ादरिया रिज़विया की खिदमत अंजाम दे रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और जैसा कि मैंने पूछा अल्हम्दुलिल्लाह बहुत नेक वक्त है माशाल्लाह, और एक होता है ना कि अंदर से ही फील होता है इंसान कैसा है, अभी मुझे फौरन फील हुआ आप सब खड़े हुए ऐसा फील हुआ कि बिल्कुल उतरो और सबको गले से लगा नारे तकबीर नारे रिसालत या रसूल अल्लाह गुलजारे मिल्लत जिंदाबाद। जब आती है जब इंसान यहाँ की यहाँ बहुत करीब होता है, जैसे आला हज़रत अज़ीमुल बरकत की फीलिंग के मुताबिक मुझे फील करने की जरूरत नहीं है, 24 घंटे वो फील रहता है, जरूरत नहीं है मुझे फील करने की, कि जब हम फील करेंगे जब आला हज़रत अज़ीमुल बरकत का एहसास मुझ पे होगा, वरना तो अल्लाह का फ़ज़ल है एहसान अज़ीम है कि मेरी मख़दूमे वालिदा माजदा बाद फजर आज भी वही रहमत अनवार जिसमें रहमत अनवार की बारिश सुबह शाम होती है उस महल के आंगन में खड़े होकर के हमारे आला हजरत अज़ीम बरकत का कलाम जो मकबूल ज़माना है सलाम मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, और बड़ा पसंदीदा कलाम एक है
आला हजरत असीम उल बरकत हमारे इमाम अहले सुन्नत का वो गुनगुनाती है मेरी मखदमे वाले हैं लम याते नसीओ कफी नजर सुभान अल्लाह ने अपना शुभ पैदा जाना जगराज के ताज पूरे सर से क्या बात है अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा लगा माशाल्लाह तो अल्हम्दुलिल्लाह पिछले दो तीन जुमेरात जो है वो माशाल्लाह तशरीफ लाए अच्छा लगा अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी देर के लिए मुलाकात रही तो देर की गुफ्तगु रही और फिर मुझे कहीं महफिल में जाना था मैं इजाजत ले करके महफिल के लिए रवाना हो गया अल्लाह तबारक व तआला अपने फज़ल व करम की सबसे पहले ये सारी शहादतें अल्लाह ने इनके हिस्से में अता की अल्लाह की बारगाह में कबूल फरमा दें आमीन। बस ये अर्ज करना चाहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अर्ज किया था कि वो हुस्न में इजाफा है ना जहाँ पर बैठाला है हम सबने उसके बाद निखार आ गया मिला अल्हम्दुलिल्लाह हसीन मौका फराहम हुआ और ये वसीला मुझे लगता है कि जश्न ईद मिलाद नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि व बारिक वसल्लम व जश्न फिर से दस्तार अल्हम्दुलिल्लाह जो दार उलूम क़ादरिया रिज़विया के आहदे नूर में अल्हम्दुलिल्लाह आने के बाद एहसास हुआ मैं चाहता हूँ कि हाजिर आया हूँ मसौली शरीफ से चल करके आस्ताने फलक का चारों कश होने की हैसियत से और आस्ताने फलक खानकाह क़ादरिया रज़ाकिया खानवादे इस्माइलिया मसौली शरीफ का साहिब सजादा होने की हैसियत से फ़कीर क़ादरी हज़रत मौलाना फखरुद्दीन साहब तकलम क़ादरी को सिलसिलत ज़हब आलिया क़ादरिया रज़ाकिया खानवादे इस्माइलिया क़दीमिया की खिलाफत और इजाज़त देता है हिदायत करता है कि तहियात नए जिस अंदाज में मज़हब अहले सुन्नत मसलके आला हज़रत पर कायम हैं उसी तरह से मुस्तक़बिल में कायम और दायम रहेंगे खुद भी मसलके आला हज़रत पर सख्ती के साथ चलते रहेंगे और चलने की दावत देते रहेंगे फरमाने हुज़ूर ताज शरीयत उल तरीका व फरमाने हुज़ूर सय्यदना मुहद्दिस कबीर मदरसे रूह नूरानी व क़ुद्दस रूह अज़ीज़ पर जिस अंदाज में आज पैगाम आम कर रहे हैं वैसे ही मुस्तक़बिल में पैगाम आम करते रहेंगे अल्लाह तबारक व तआला अपने फ़ज़्ल व करम के सबक़े तुफ़ैल सैयदना सरकारान मसौली शरीफ रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन के फ़ुज़ूल व बरकात से खूब खूब आपको मालामाल फरमाए नारे तकबीर नारे रिसालत
नारे रिसालत इस्माइली दुल्हा पादरी दुल्हा पादरी दुल्हा इंतखाबे वसूली शरीफ इंतखाबे वसूली शरीफ खलीफे हुजूर गुलजारे मिल्लत अल्लाह तबारक व तआला आपके फकीर पादरी इस मुकद्दस मिंबर नूर पर फाज़ कुर्रा मतकरने रसूल खुदा मसाजिद के इमाम इकराम मशाइख निज़ाम को अपने दिल की अता गहराइयों से आमद पर आहलन वसहलन और खुशामदीद पेश करता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला के बारगाह मुकर्रम मुअज़्ज़म में हमारा और आप सबका आना कबूल फरमाए। वाकुर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।